एक हैरान करने बात मोर देन 70% हॉस्पिटलाइजेशन कैन बी प्रिवेंटेड इफ वी हैव एडिक्वेट अमाउंट ऑफ विटामिन डी अस्पतालों में जो लोग दाखिल हो रहे हैं सत्तर फीसद ये कम हो सकते हैं अगर हम अपना विटामिन डी का लेवल पूरा रखें ये जो मसल्स में वीकनेस हो जाती है जिस्म में दर्द हो जाती है थकावट फटीक हो जाती है मूड खराब रहता है हेयर लॉस बाल गिर रहे हैं लोअर बैक पेन हो रही है नींद सही नहीं आ रही जख्म हो हो रहे है, हो रहे हैं सही ठीक नहीं और बार बार बीमारी आ रही है इसकी एक वजह विटामिन डी की कमी भी है एंड इन पाकिस्तान वी आर फेसिंग हाइएस्ट इंसिडेंसेज ऑफ वाइटमिन डी डेफिशिय बल्कि पूरे साउथ एशिया में पाकिस्तान इंडिया बांग्लादेश के अंदर 80% लोगों में विटामिन डी की कमी पाई जाती है और प्रेग्नेंट वुमन यानी हामला खावतीन में 79.7% विटामिन डी की कमी पाई जाती है जिसकी वजह से बहुत ही फैटल कॉम्प्लिकेशंस यानी बहुत खतरनाक पेचीदगियां वो हो सकती हैं जिनमें प्रीमैच्योर डेथ और मिसकैरेज भी शामिल है अब विटामिन डी कैसे हासिल की जाए जनाब हिस्टोरिकली ह्यूमंस हैव Most of the vitamin D as a result of exposure to sunlight. यानी सनलाइट ये जिसम में विटामिन डी की प्रोडक्शन में अहम किरदार अदा करती है पाकिस्तान वैसे सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट में है यानी पूरे बारह माह यहां सूरज की रोशनी होती है लेकिन फिर भी यहां पर गांव में आप देखें लोग तवाना होते हैं सेहतमंद होते हैं वो सूरज की रोशनी ज्यादा लेते हैं शहरों के अंदर अपार्टमेंट्स हैं सूरज की रोशनी आ नहीं रही होती स्मोक का मसला बन गया और भी बहुत सी ऐसी बातें हैं जिससे सूरज की तरफ सही एक्सपोजर नहीं होता और यहां यह मतलब नहीं कि पूरे जिसम का एक्सपोजर होना चाहिए बल्कि का कुछ हिस्सा भी सूरज की तरफ हो और तकरीबन दिन में आधा घंटा पांच पांच मिनट करके अगर हो जाए मॉर्निंग सनलाइट और इवनिंग सनलाइट सुबह की रोशनी और रात की रोशनी शाम की रोशनी ये अहम तरीन है वाइटमिन डी का दर हकीकत जिसम में काम यह है कि जो खाना हम खाते हैं उस खाने में जो कैल्शियम होती है वो हमारी एंटेस्टीन के जरिए फिर ब्लड में आती है और फिर हड्डियों में और मसल्स में उसने जज्ब होना होता है डिपॉजिट होना होता है, होता है और ये काम वाइटामिन डी करती है अगर वाइटामिन डी नहीं होगी तो ये कैल्शियम सही तरीके से हड्डियों में और मसल्स में नहीं जाएगी तो अगर वाइटामिन डी तो है लेकिन कैल्शियम नहीं है तो उसका भी कोई फायदा नहीं है तो कैल्शियम इनटेक ये बहुत जरूरी है तो अगर सनलाइट प्रॉपरली नहीं ले पा रहे तो विटामिन डी अब डाइट के जरिए और सप्लीमेंट्स के जरिए लेनी है वो खाने कौन से हैं जिनमें विटामिन डी मौजूद है फिश रेड मीट एग ब्रेकफास्ट सीरियल्स यानी नाश्ते में जो सीरियल्स लिए जाते हैं मिल्क एंड ऑरेंज जूस फोर्टिफाइड Fortified से मुराद ये मिल्क को ज्यादा स्ट्रॉन्ग किया जाता है और इसके लिए एक ब्लड टेस्ट भी होता है विटामिन डी लेवल्स वो ब्लड टेस्ट आप करवाएं डॉक्टर साहब को दिखाएं हो सकता है आपको विटामिन डी सप्लीमेंट्स लिख के दिए जाएं अल्लाह हम सबको शिफाय का मिलाता फरमाए